ਕੰਨ ਲਾ ਕੇ ਸੁਣ ਤੇਰੀ ਮਜ਼ਰੈਟੀ ਨੂੰ ਫਾਰਮ ਟਰੈਕ ਸਾਡੇ ਅੱਖਾਂ ਕਰਦੇ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਕਰਦਾ ਏ ਮਾਨ ਜੱਟ ਤੇ ਹਾਰਿਆ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਮਾਜਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਲਾਵਾਂ ਗੇੜੇ ਪੈਰੀ ਅੰਦਰੋਂ ਸੜਦੇ ਮੇਰੇ ਹੋ ਪਰ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਾ ਸਕਦੇ सभी भाइयों को नमस्कार और राम राम। भाइयों आज जिस बारे में बात करेंगे वो कबूतर की सांस से जुड़ी हुई है। जो मौसम आजकल चल रहा है जिसके कारण कबूतरों के अंदर सांस की बीमारी आ रही है और कबूतर काफ़ी ज़ोर ज़ोर से सांस ले रहे हैं। एक वीडियो भी आपके सामने आएगा और आपको सब स्पष्ट हो जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। कबूतर जो ज़ोर ज़ोर से सांस लेता है वो क्यों होता है और इसको किस तरीके से ठीक किया जाए, इस बारे में बात करेंगे। पहले आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए। तो जहाँ तक है आपने ये वीडियो देखा होगा और आप समझ पाए होंगे मैं किस बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो हम ये जानेंगे कि ये सांस की बीमारी जो है वो होती क्यों है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और किस तरीके से इससे निजात पाई जाए। तो जिन भाइयों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का आइकॉन होगा, आप उसको प्रेस कर सकते हैं और इस वीडियो के अंत तक बने रहें जिससे कि आप तक ये जानकारी पहुंच पाए। सबसे पहली बात ये है कि ये बीमारी होती क्यों है। ये बीमारी अक्सर बारिश के सीज़न में सामने आती है या फिर जब मौसम चेंज हो रहा होता है तब आती है कबूतरों के अंदर। हम लोग प्रॉपर सफाई नहीं करते हैं, रूटीन में सफाई नहीं करते हैं, जिस कारण से ये हमारे कबूतरों के अंदर आ जाती है और जिसकी वजह से हमारा कबूतर जोर जोर से सांस लेने लगता है। नाक की जगह वो मुंह खोल के सांस लेता है, जिसका मतलब ये है कि जो उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक है, जो सांस लेने वाला तंत्र है वो प्रभावित हो चुका है। तो उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है वो इन्फेक्टेड हो चुका है। सबसे पहला काम तो क्या होगा, आप लोग ये डिटेक्ट करें कि हमारे कबूतर के अंदर समस्या क्या है। अगर वो जोर जोर से सांस ले रहा है, मुंह खोल रहा है, उसके नाक और मुंह के आसपास चिकनाई आ गई है जिसे म्यूकस कहा जाता है इंग्लिश में, वो आ गया है, चिपचिपापन आ गया है, तो समझ जाइए कि आपके कबूतर के अंदर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो चुका है। तो इसीलिए आप जब भी मौसम चेंज हो और खासकर बारिश के मौसम में अपने दड़बों की साफ सफाई पर पूरा ध्यान दीजिए, प्रॉपर क्लीनिंग रखिए और डीवॉर्मिंग करते रहिए। और अगर इस सीजन में आपके पास पेयर वाले कबूतर हैं तो आप उनके पेयर अलग कर दीजिए, उनसे ब्रीडिंग ना कराइए, क्योंकि ये वो सीजन है जिसके अंदर सबसे ज्यादा प्रभाव उन ब्रीडिंग पेयर्स पे पड़ेगा जो पिछले काफी टाइम से ब्रीडिंग करते आ रहे हैं और वो कमजोर हो चुके हैं, उनकी इम्यूनिटी कमजोर हो चुकी है। तो इस टाइम जितने भी वायरसेस हैं और बैक्टीरिया हैं वो उनको अपना शिकार बना सकते हैं और आपका कबूतर बीमारी की चपेट में आ सकता है। तो जो इसके सिम्टम्स हैं अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो लक्षण है तो इसके अंदर क्या होगा, जो आपका कबूतर है वो जोर जोर से सांस लेगा, मुंह खोल के सांस लेगा, नाक की बजाय वो जो उसके नोस्ट्रिल्स हैं, जो नाक के आगे नथुने छेद हैं, जो उसके नथुनों के छेद हैं, उसकी बजाय वो मुंह खोल के सांस लेगा और सीटी की तरह आवाज आएगी। उसके मुंह से एक्सेसिव सलाइवा, राल ज्यादा निकलेगी और जो म्यूकस डिस्चार्ज है उसके नोस्ट्रिल में से, जो उसके नथुनों में से चिकनाहट है वो काफी ज्यादा निकलेगी। इसके अंदर आपका कबूतर एक तो अपना वजन खो देगा, उसका वेट जो है वो कम हो जाएगा, दूसरा वो चुपचाप होकर कोने में बैठेगा, दाना उठाएगा नहीं। ये उसके लक्षण है। आप इनको अगर पहले ही डिटेक्ट कर लेते हैं तो आपको काफी आसानी रहेगी उसको ठीक करने में, क्योंकि कहा जाता है कि बचाव उपचार से बेहतर है, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर।
तो आप पहले ही प्रिवेंट कर लेंगे, तो आपको क्योर पर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए आप प्रॉपर सफाई रखिए, और अगर आपके कबूतर संक्रमण में आ गए हैं तो उसको अर्ली स्टेज पर डिटेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आपको आसानी रहे और आपका कबूतर बच पाए। ये खाली कबूतरों के अंदर ही नहीं आती है ये बीमारी, ये पैरट्स के अंदर आ जाती है, लव बर्ड्स के अंदर आ जाती है, सभी की सभी बर्ड्स के अंदर ये बीमारी आ सकती है। तो जो अब हम इस बीमारी के बारे में बात कर लेते हैं कि ये जो बीमारी है ये किस तरीके से किसी पक्षी के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर प्रभाव करती है। इस बीमारी को हम इंग्लिश में कहते हैं एयर सैक इन्फेक्शन, या फिर कहा जाता है क्रोनिक रेस्पिरेटरी। इसके अंदर क्या होता है, जो कबूतर का रेस्पिरेटरी ट्रैक है, जहां से वो सांस लेता है, वो पूरा का पूरा जो तंत्र है, पूरा का पूरा रास्ता है, उसके अंदर पैरासाइट्स परजीवी आ जाते हैं जो उस रास्ते पर इन्फेक्शन कर देते हैं, जिससे कि कबूतर अंदर दाना नहीं ले पाता, उसको पानी पीने में समस्या होती है, और अगर वो पानी को पीता है और दूसरा कबूतर उसी पानी को पी लेता है तो वो तरीके के इन्फेक्शन का शिकार हो जाता है और वो भी इस बीमारी की चपेट में आ जाता है। और ये बीमारी एक से दूसरे में ट्रांसफर काफी आसानी से हो जाती है। जो इसका सबसे आसान तरीका है ट्रांसफर होने का वो है पानी। तो इसीलिए अगर आपके किसी कबूतर को ये बीमारी हो गई है तो उसको सबसे पहले तो आप आइसोलेट कर दीजिए, अलग कर दीजिए बाकी स्वस्थ कबूतरों से, जिससे कि आपके और कबूतरों में संक्रमण ना फैले, इन्फेक्शन ना फैले और आपको कम समस्या का सामना करना पड़े। तो मैंने जैसे आपको बताया है कि इस बीमारी के अंदर पूरा का पूरा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है वो इन्फेक्टेड हो जाता है, पूरा का पूरा ट्रैक लंग्स तक उसके इन्फेक्टेड हो जाता है, उसमें सूजन आ जाती है जिस कारण कबूतर दाना अंदर निगल नहीं पाता और साइड में कोने में जाकर बैठ जाता है। वो और कबूतरों के साथ दाना इसलिए नहीं खा पाता क्योंकि उसको दर्द हो रहा होता है और हम लोग इसको अनदेखा कर देते हैं, जिससे कि ये एक बड़ा रूप ले लेता है बीमारी और फिर इस प्रॉब्लम को हम सोल्व नहीं कर पाते हैं। अंत में हम अपने अच्छी नस्ल के कबूतर को खो डालते हैं। तो इसीलिए आप पहली स्टेज पर ही इसको डिटेक्ट कर लीजिए और रोजाना 15-20 मिनट अपने कबूतरों को देखिए, जिससे कि बीमार हुए हुए कबूतर को आप पहचान पाएं, डिटेक्ट कर पाएं और फिर उसके ऊपर आप इलाज अपना कर पाएं। तो जैसा मैंने आपको बताया इस बीमारी को कहा जाता है एयर सैक माइट इन्फेक्शन। तो जो पूरा उसका एयर सैक है, पूरा सांस लेने वाला तंत्र है, वो सारा इन्फेक्टेड हो जाता है इसके अंदर। सबसे पहले हमें बीमारी को जानना होगा, उसके बाद उसका इलाज होगा। हमें अगर यही पता नहीं होगा कि ये वायरल डिजीज है या बैक्टीरियल डिजीज है तो हम किस तरीके से उसका इलाज कर पाएंगे। हम लोग क्या करते हैं, बिना बीमारी को जाने किसी दूसरे से दवाई पूछते हैं, जबकि हम उसको अपनी सही तरीके से बीमारी बता भी नहीं पाते हैं और फिर वो दवाई ऐसी कंडीशन में उसके ऊपर असर नहीं करती है और हमारा कबूतर मर जाता है। तो अगर आप वायरल डिजीज के अंदर बैक्टीरियल दवाई देंगे तो उसका कोई भी प्रभाव नहीं होगा। तो इसीलिए हमें यह जानना जरूरी होगा कि हमारे कबूतर को क्या समस्या है, किस तरीके से इसको ठीक किया जाए, और जो इसकी दवाई है मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। जब भी आपका कोई कबूतर बीमार होता है, किसी इन्फेक्शन का शिकार होता है, तो जो उसका डाइजेस्टिव सिस्टम है, पचाने वाला तंत्र है, वो भी बुरी तरीके से प्रभावित हो जाता है और वो सॉलिड चीजों को काफी देर में पचा पाता है। इसीलिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ऐसे कंडीशन में आप अपने कबूतरों को लिक्विड सिरप दें, और अगर आप किसी गोली का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी छोटी करके दें उसको, या पानी में घोल के दें। तो जो ये एयर सैक माइट इन्फेक्शन है रेस्पिरेटरी ट्रैक का, इसको ठीक करने के लिए एक दवाई आती है, उसका नाम है रेस प्लस केयर। उसकी आपको यहां पे मैं एक पिक भी दे दूंगा और सभी मेडिकल स्टोर पे ये आसानी से
मिल जाती है। और ये जैसा इसका नाम है रेस प्लस, तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए ही बनी हुई है, सभी पक्षियों के लिए। अगर आप अर्ली स्टेज पर इस बीमारी को डिटेक्ट कर लेते हैं तो आप इस बीमारी को क्योर करने में सफल रहेंगे। और एक वीडियो मैं और बनाऊंगा नजले के ऊपर, नजले और जुखाम के ऊपर। और ये जो वीडियो थी ये थी रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर। तो हमें यह भी पता लगाना जरूरी है कि हमारे कबूतर को जुखाम हुआ है, नजला हुआ है, या फिर उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्टेड है। अब आते हैं इसकी दवाई के ऊपर जिसका नाम है रेस प्लस। तो रेस प्लस जो दवाई है वो सभी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। जहां पर पोल्ट्री की दवाई मिलती है, पक्षियों की दवाई मिलती है, वहां पर आसानी से मिल जाएगी। इसको देने का तरीका क्या है, ये आपको आधा चम्मच आधे लीटर पानी में मिला के देनी है। आधे लीटर पानी में आधी चम्मच मिला के देनी है। जिन जिन कबूतरों को सांस की बीमारी है आप पानी में घोलकर इसको दीजिए, ये आपके कबूतरों को डेफिनेटली ठीक कर देगी इस बीमारी के होने का। इसका एक और कारण है कि आप अगर किसी और का कबूतर इस टाइम अपने दड़बे में लाते हैं और उसको लाते ही आप अपने कबूतरों में छोड़ देते हैं, तब भी ये आपके कबूतरों में आसानी से फैल जाता है। तो इसीलिए इस सीजन में आप बाहर का कबूतर कोई अपना लाइए ही मत। और अगर आप फिर भी कोई कबूतर लाते हैं तो उसकी पहले प्रॉपर डीवॉर्मिंग करिए कि उसके अंदर जो कोई इन्फेक्शन है वो आपके कबूतरों में ना आ जाए। उसको कम से कम 5 दिन अपने कबूतरों से दूर रखिए, उसकी प्रॉपर डीवॉर्मिंग करिए, तब उसको अपने कबूतरों में आप मिलाइए, जिससे कि आप इस बीमारी से बच पाएंगे। आशा करता हूं आप तक ये जानकारी पहुंच पाई होगी। तो अगर भाइयों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर दें और उन भाइयों तक पहुंचाएं जिनको वाकई में इसकी जरूरत है। अपने कबूतरों को फिट रखिए, खुद भी फिट रहिए। जय हिंद, जय भारत।